पेशाब सही आता है तुझे? ये ठीक है। ऐसा कोई नहीं होगा। और कौन है? क्या हो गया? शरबत पीना सुबह से शाम तक ठीक है। मेरी भी इसमें आप चल रही है चल आप इधर बैठो इसे हाथ टूटे चल दुकान में तीन की मार दे गाने भी खा सकते अच्छा बेटा नहीं तुझे क्या है आप 10 मिनट खाना नहीं आ रहा। जाने दिखाओ गंदा बच्चा पानी भी घूम कर इसमें सुनाओ सब दे दें इसको एनर्जाइजर, इसको इनको दर्द के लिए एनर्जाइजर दे देना। गोली वगैरह हो तो दे दें। अभी कमजोरी के लिए ये कैलमिन दे दें आप, कैलमिन इसको हाँ हड्डियों के लिए 2 दे दें डब्बे ये। और किसको जिनको दवाई मिल गई वो जाए, औरों को लेकर आए ना। हाँ जी क्या हो गया? पानी के साथ दिल कोई नहीं बंद किसी का होता। ये देखो ये ताकत वाला शरबत है, ये गोली है। रेड सिरप है ना ये बाजी की गोली है। मिली नहीं है इसको दवाई। ये सुबह का शाम 3 टाइम, ये भी 3 ठीक है। रोटी के बाद ये बता देना इसके लिए ये ताकत भैया बुलाना है। और बेटा आपकी दवाई किसी की है? दाने निकले और इसमें है भी बात नहीं करनी। ये एलर्जी की गोली है, एक सुबह एक दोपहर एक शाम एक टाइम। मेहरबानी करें बच्चे हैं उनको हो जाता कभी वो देखो वो जी तो है ना, बड़ों के लिए गोली है, बच्चों के लिए शिवा बच्चों के लिए दिमाग में दर्द रहता है। कहाँ है दिमाग तुम्हारा? पेट आपका सही है ये वाला एक 2 दफा पीने से दर्द ठीक हो जाएगा। खुशी है थोड़ी मूड होता है काम है। अच्छा और कौन है? गले बुखार है, कब से गले बुखार है? रंग भी है जुकाम था, इससे बुखार ठीक हो जाएगा। कब से बुखार हो रहा है? बच्चे का बीपी चेक हो रहा है। क्या बात है, क्या बात है। हार्ट बीट बहुत तेज और ये मुद्दे के दर्द के लिए बुखार भी रहता है किसी और का मेरी बेटी को बुखार भी ये दबिया है ना, इसमें मैं बुखार की दवाई बना के लाई हूँ। एक गोली सुबह एक दोपहर एक शाम बुखार के लिए है। ठीक है दिखाना कौन सी वाली मिल रहा है? आमिर भाई दोबारा कम है।
सुबह दोपहर शाम हाँ जी, कैसा रहा आपका फ्री कैंप? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा रहा। अभी बोलेंगे हम लोग जैसा। अभी साहब बस आयु का ही बना ले। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर डोरियस आज़ादी। हम यहाँ पे आए हैं हेड मोहम्मद वाला साइड पे और इधर दरिया सनाब वाली साइड पे सैलाब की वजह से लोग मुतासिर हुए हैं और यहाँ पे सैलाब की वजह से जो तबाही हुई है लोगों के घर बर्बाद हो गए हैं, बेचारे रोड पर आ गए हैं। इनकी हेल्प के लिए हम यहाँ पे तशरीफ लेकर आए हैं। मेडिकल कैंप किया है इनकी सहूलत के लिए और इनको खाना भी तकसीम किया। मैं अपनी फैमिली के साथ यहाँ पे आई हूँ और मेरी आप लोगों से ये गुजारिश है कि आप भी यहाँ पे तशरीफ लेकर आएँ और इन लोगों के लिए जो भी हो सके अपने तौर पर ज़्यादा से ज़्यादा इनकी हेल्प करने की कोशिश करें। थैंक यू।